सबसे पहले रेफ्रिजरेटर की साइज या फिर कैपेसिटी की बात करें तो कोई भी अच्छा ब्रांड आपको अपने रेफ्रिजरेटर की जो भी साइज बताती है, रेफ्रिजरेटर का ओरिजिनल साइज या फिर स्टोरेज कैपेसिटी उससे 6 से 10% कम होता है। गाइस, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ब्रांड्स आपको चीट करती हैं। हर ब्रांड अपने रेफ्रिजरेटर की कैपेसिटी या फिर साइज बाहर से कैलकुलेट करती है और अंदर का साइज बाहर के साइज से कम होता है बिकॉज ऑफ इंसुलेशन। एक रेफ्रिजरेटर अच्छे से काम कर पाए उसके लिए उस रेफ्रिजरेटर का इंसुलेशन थिक होना जरूरी है। इंसुलेशन अगर ज्यादा थिक नहीं है तो रेफ्रिजरेटर के अंदर ठीक ठाक कूलिंग मेंटेन नहीं होगा। तो स्टोरेज कैपेसिटी के साथ साथ इंसुलेशन थिकनेस को भी ध्यान में रखना होता है।